हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप अपने कीबोर्ड का साउंड को कैसे ओपनिंग कर सकते हो। जैसे कि हमारा ये कीबोर्ड अभी आवाज़ नहीं कर रहा है, तो ये साउंड कैसे करेगा। जैसे कि ये साउंड ही नहीं कर रहा है, तो आपसे बस एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अभी तक आपने हमारी वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दे और चैनल को सब्सक्राइब कर ले। आपको सबसे पहले जाना होगा अपने व्हाट्सएप पर। जैसे ही अपने आप व्हाट्सएप पर जाते हो तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस खुल के आ जाता है। यहाँ पर कीबोर्ड भी निकल के आ जाता है। जैसे कि हम कुछ भी लिखना चाहें तो हमारा यहाँ पर कीबोर्ड है जो साउंड नहीं कर रहा है, तो साउंड चालू कैसे करना है। तो आपको सबसे पहले यहाँ पर ऊपर भी एक ऑप्शन दिख रहा होगा सेटिंग का, तो आपको कीबोर्ड के ऊपर ही दिख जाएगा सेटिंग का ऑप्शन। आपको यहाँ पर एक बार क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पर एक बार क्लिक करते हो तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिख रहा होगा ये वाला, तो आपको यहाँ पर एक बार क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पर एक बार क्लिक करते हो तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस खुल के आता है। खुलने के बाद में आपको थोड़ा स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद में आपको यहाँ एक ऑप्शन दिख रहा होगा साउंड ऑन का, तो आपको यहाँ पर ही एक बार क्लिक करना है। यहाँ पर जैसे ही आप एक बार क्लिक करते हो तो आपका यहाँ पर साउंड जो है ये ग्रीन हो गया होगा, देखा आपने। अब यहाँ से आपको बैक जाना है अपने कीबोर्ड पर। जैसे ही आप यहाँ से बैक जाते हो तो आपका जो कीबोर्ड है जो यहाँ पर सामने है वो देखो साउंड करने लगेगा। देखो देखो साउंड की आवाज़ आने लगी मेरे भाई लोग। आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताना, और ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और वीडियो को लाइक करें। अगली वीडियो में फिर मिलते हैं।